नुआपड़ा पुलिस को मिलिला बड़ सफलता। कप सिरप चालन बेले माड़ी बसिला पुलिस। अभियुक्तों बड़ डील को पंड कला पुलिस। कप सिरप चालन नहीं अभियुक्त माने सिरतोल ठारे योजना करुथिले। एने नुआपड़ा पुलिस विशेष सूत्रु खबर पाई योजना को पंड कला। घटनास्थल 143 टी कप सिरप सह 1050 टंका और गोटे मोबाइल फोन जबत करा जायछि। एही घटना रे संपृक्त 3 जन मुख्य अभियुक्तों को गिरफ्त करा जायछि। केउठी को कप सिरप चालन हेउथिला आउ किए संपृक्त अछंती से नै तदंत जारी रहिछि। गतकाली सकाळे हमर आईएसी नुआपड़ा गंगाधर मेहर खबर पाइले जे हमर सिरतोल गाँव बन पाखे किछि लोग आसिकरी एस्कप सिरप धरिकरी आसबे और से बिकबार लगी सेनु 2-3 जन भाग करबे जाइकरी बिकबे नुआपड़ा रे हरियार रोड रे कोमना साइड रे चालान हबा। तो से खबर के आधार करी हमर गोटे पुलिस टीम फॉर्मेशन कले। फॉर्मेशन करी प्राय 10:30 रु 11 बजे भितर से जगह रेड डाले। खबर मुताबक सेनु 3 जन लोग 2टा बैग धरिकरी बस माने पहुंची थिले। से बैग संगे से लोक मान को अटक रखी करी बैग र तलाशी नेबार से 143 टा एस्कप सिरप जहाँ कि आम करेक्ट बोल कहूँ सेटा मिलला। तापर एनडीपीएस रूल और एक्ट अनुजाई जे प्रोविजन अच्छे से प्रोविजन प्रोसीजर रे सब इन्वेस्टिगेशन आरंभ ही करी संध्या सुधा आम सब प्रोसीजर सारू। से बाबद रे हमर नुआपड़ा थाना केस नंबर 93 रजिस्ट्री है 93/2026 रजिस्ट्री है और 3 जन आसामी रंजन कुमार एल टीटू दास अरविंद नायक डालू एल सुधीर नायक 3 जन घर नुआपड़ा एरिया रे से को गिरफ्त कराला और से आज कोर्ट चलाने। एक करेज जी जबत होचे तार हाराहारी मूल्य है 35,000 टंका से घिनीचन और बिकले मोर देन 60,000 टंका से बिकी थे। नुआपड़ारू चंद्रशेखर पटेल का रिपोर्ट, सरकार न्यूज।